हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल लाइफ विद दुआ एंड आई होप कि आप लोग सब ठीक होंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा एंड आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अभी आजकल रमज़ान चल रहे हैं तो ये एक न्यू रेसिपी है एंड आई होप कि आप लोगों को अच्छी लगेगी। ये बहुत सिंपल एंड ईजी रेसिपी है। अच्छा, इसकी फिलिंग जो है, उसके इंग्रेडिएंट्स जो है वो मैंने मेंशन कर दिए हैं स्क्रीन से, आप देख सकते हैं। बहुत इजी इंग्रेडिएंट्स हैं और डो भी इस तरह से बनानी है। आपने एक पोर्शन डो का लेके आपने इस तरह से इसको रोल कर लेना है और आप तरीका देखिएगा कि किस तरह से कुशन्स बनाने हैं। قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني एक्चुअली मुझे इसका कोई नेम जो है समझ नहीं आ रहा था तो मैंने इनका नेम चिकन कुशन्स रख दिया। बिकॉज अभी आप इसको देखिएगा तो बिल्कुल ये चिकन कुशन्स की तरह ही बनेंगे और इसकी फोल्डिंग जो है वो सेम इसी तरह होगी जिस तरह वीडियो में शो हो रहा है। दैन इसमें जो प्रिपेयर चिकन फिलिंग है वो ऐड करनी है एंड इसको इस तरह से फोल्ड करना है। नाउ यू कैन सी कि ये बिल्कुल कुशन्स की तरह बने हैं, बहुत क्यूट से, और इसका टेस्ट भी बहुत मज़े का था। इस रेसिपी से 12 to 14 पीसेस बन जाएंगे इसके। ला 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 देन इनको आपने फ्राई करना है मीडियम हाई फ्लेम पे। जब ये दोनों साइड से गोल्डन हो जाए देन आप इसको निकाल लीजिए। इसके साथ साथ इफ्तार के दूसरे आइटम भी प्रिपेयर हो गए थे और आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोग इफ्तार में क्या क्या पसंद करते हैं खाना एंड आपके घर में क्या क्या बनता है। एंड आई होप कि आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देगा एंड लाइक दिस वीडियो एंड ऑल्सो फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। एंड यू कैन सी के सिंपल से इंग्रेडिएंट्स से कितनी अच्छी रेसिपी बन गई। बहुत कम इसमें इंग्रेडिएंट्स यूज हुए और इसको आप लोग बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं। एंड इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा एंड मुझे बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़। لا نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى